सुल्तान-ए-ज़मीन-ओ-ज़मन मरकज़ो महवर कायनात
अल्लाह की कायनात में सबसे बड़ी निशानी। कभी ना बुझने वाला चरा, मानने वालों का भी वारिस ना मानने वालों का। क्या बात, سلطان زمین و زمان مرکز و محور کائنات امام مہدی جل اللہ اللہ اکبر اپنی زبانوں کو معطل کر پاک درود کے ساتھ چار مشنوں سے آواز کرنے لگا بسم اللہ۔ آج دل کی باتیں آپ سے کروں گا۔ میں شکر گزار ہوں اپنے شہنشاہ کا، اپنے مالک کا، جس نے مجھے آپ سب کی زیارت کا موقع دیا۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ اور دل چاہ رہا ہے آپ سے دل کے دل کی باتیں۔ چار مشنوں سے عرض کر رہا ہوں کہ غم میں حسین ہر شہر ہر دیار گیا۔ اچھا حسین، تحقیق ہے کہ پوری روئے زمین پہ کوئی خطہ ایسا نہیں جہاں حسین کے چاہنے والے نہ، کوئی خطہ ایسا نہیں، تحقیق ہے یہ سائنس کی، کوئی جگہ ایسی نہیں کہ جہاں مولا کے چاہنے والے نہ۔ مگر چونکہ آج آپ سے مخاطب ہوں، امید ہے کہ عرفان کے موتی آپ اپنی جھولیوں میں سمیٹیں گے۔ بسم اللہ۔ یہ عاشقوں کی تحقیق ہے کہ خطے میں کوئی نہ کوئی ایک بندہ ہر جگہ موجود ہے جس کو مولا چاہتا ہے۔ فرمایا کہ مولا کے چاہنے والے ہر جگہ موجود ہیں، مگر عاشقوں کی تحقیق ہے، عارفوں کی تحقیق ہے کہ کوئی خطہ ایسا نہیں کہ جہاں وہ نہ ہو جن کو مولا چاہے۔ ہمارا امام کو چاہنا اور ہے، امام کا کسی کو چاہنا اور ہے۔ کیا کہتے ہیں، یہی ایک اتنا بڑا فرق ہے جو صدیوں سے ہمیں کربلا سمجھا کے پھر تر و تازہ ہے، پھر چاہ رہی ہے کربلا ایسے عاشق پیدا ہوں جن کو وہ چاہتے ہیں۔ صرف زبان کی حد تک کربلا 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 ہم نے محدود کر دی، حلق سے نیچے نہیں اتارا۔ فرق ہے نا، میں عام ممبروں پہ، اب آپس میں نے کہا آپس میں بیٹھے ہیں گفتگو کر رہے ہیں، عام ممبروں پہ کہتا پھر رہا ہوں، آپ کے گیارہویں بادشاہ لال ملائے فرمان، جس میں ایک بڑا طویل واقعہ ہے، میں نے ان سے وعدہ کیا بھائی میں نے ان کو انوش نصرانی کا واقعہ سناؤں، بسم اللہ، بہت اہم ہے عارفین کے لیے، تھوڑی سی منزل اور بڑھنی چاہیے۔ لیکن میں پہلے اپنی بات مکمل کروں، گھبراہٹ تو نہیں ہے، سبحان اللہ، تھوڑا سا میرا ساتھ دو گے۔ جس نے ایک بندے کو مار پڑی تھی مگر پڑی نہیں تھی، سنا ہوا ہوگا واقعہ، مار پڑی تھی مگر پڑی نہیں تھی، وہ واقعہ پہ چلا گیا، میرا پورا وقت نہیں چلا جائے گا۔ تو مولا اس پورے واقعے میں آپ نے جو پہلا جملہ ارشاد فرمایا وہ ہے اور یہ ہمارا شیعہ نہیں، تو مولا اس کی حقیقت کیا ہے؟ واہ واہ، نے جملہ ارشاد فرمایا تھا، بس اسی بات آگے چلا نہیں، مولا فرمایا تھا وہ ہوتا ہے جو ہمیں چاہتا ہو، شیعہ وہ ہوتا ہے جسے ہم چاہتے ہیں۔ وہ ہوتا ہے جو ہمیں چاہتا ہو، شیعہ شیعہ وہ ہوتا ہے جسے ہم چاہتے ہیں۔ کیا کہہ،
तस्दीक कौन करे? क्या शनाख्ती कार्ड लोगों को दिखा के जी मेरा नाम ये है और मेरा नाम ये है और मेरा नाम ये है और मैं बस ये हूँ, क्या तस्दीक हो जाती है? नहीं, तस्दीक होती है बिल्कुल। ईमान की कमाल अलामत को कल्ब का कमाल कहते हैं। जबानी कलामी में बंदा कहता ना मैं साहिब ईमान हूँ, इस तरह ईमान नहीं होता, क्योंकि जो साहिब ईमान होता है मौला खुद कहते हैं ये साहिब ईमान। सुभान अल्लाह। मौला के चाहने वाले रूह ज़मीन पे हर जगह मौजूद हैं, मगर जिनको मौला चाहते हैं वो बहुत कम है। बस उसी की तादाद जब बढ़ेगी तो सरदार आ जाए। बस मैार इश्क जब बढ़ेगा। अच्छा, ये कैसे बढ़ेगा? अच्छा, सैयद बता रहे थे, मैं सुनता आ रहा था, मौला के ज़हूर के हवाले से ये होगा, ये होगा, ये होगा, बहुत अच्छी बात है। ऐसा ही हमारे मेंबरों से अल्लाह करे तस्करा हो जिसमें मुस्तकबिल की शक्ल दिखाई जाए। बहुत जरूरी है चेहरा मुस्तकबिल के, ऐसा होगा, ऐसा होगा। इंसान के अंदर एक तजस्सुस पैदा होता है। देखे ना, कोई बंदा ड्रामा देख रहा हो बैठा हुआ, फिर उसका एंड भाई अब ये होगा, अगर वो पहले बता दे ये होगा, फिर उसका देखने का अंदाज और होता है। भाई कहानी पढ़ रहा है, इसका कहानी का एंड ये होगा, अंदाज और होगा पढ़ने का। भाई आई नहीं, ये जो फरमा रहे थे बिल्कुल ठीक है। इसी तरह अल्लाह करे मेंबरों पे ये आए कि ये ऐसा होगा, अब ये होगा, मौला आएंगे तो ये होगा, मयार इश्क ये होगा, नासरी का कमाल ये होगा। मैं कहता हूँ खुशबू है, खुशबू नुसरत पैदा। वाह वाह, नहीं बताते यकीन डॉक्टर साहब जमाने कौन कौन से पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर। पास्ट गुजर गए, प्रेजेंट जिसमें हम मौजूद है, फ्यूचर आना। डॉक्टर साहब आपने बच्चे पढ़ाए, अभी क्यों पढ़ा रहे? मैं चाहता हूँ मेरा बच्चा अच्छा बनकर अच्छी पोस्ट पे बैठेगा, अच्छे पैसे कमाएगा, बड़ा नाम बनाएगा, यही है ना? अगर आपको पता चले आपका बच्चा पढ़ ही नहीं सकता, आप इतना इन्वेस्ट करेंगे? नहीं, कभी नहीं। अरे भैया आप नासिर भैया आप नौकरी क्यों करते हैं? जी इसलिए करता हूँ, एक सैलरी आएगी, तनख्वाह आएगी, यानी मुस्तकबिल छुपा है। नौकरी कर रहा हूँ इससे तनख्वाह आएगी। भैया आप सियासत कारोबार क्यों करते हैं? मैं चाहता हूँ अच्छा मुनाफा आएगा, हर चीज में मुस्तकबिल छुपा है। शादी क्यों कर रहे हो? नस्ल बढ़वाऊंगा। फिर मेरा सवाल है, मजलिस क्यों करते हैं? और सही सरकार पूरी दुनिया ऐलान करता, फिर अगर कोई ये मजलिस इस नीयत से कराता है मुझे जन्नत मिलेगी, उसके लिए मशवरा है बुखारी का, घर बैठ जाएगा, हुसैन की मोहब्बत मच्छर के पर के बराबर रखे, जहन्नम नहीं जाएगा। मजलिस क्यों कर रहा था? कभी ना किसी ने तवज्जो दिलाई, ना किसी ने बतलाया, ना किसी ने समझने की कोशिश की। हर चीज के पीछे अगर मुस्तकबिल छुपा है तो मजलिस का भी तो कोई मुस्तकबिल। वाह वाह वाह, क्या बात है! किसको समझ आया यार? दूर तक अकल ने अपने आप को दौड़ाया, दूर तक दौड़ाया, अली का सलमान भी समझदार है। मैं पूरी इल्मे जो बता रही है, सब नंबर पे खड़ा हूँ, बात रिकॉर्ड हो रही है, कल को पूछा जा सकता है किसी लेवल पे जवाब देना। अली का सलमान भी समझदार है। थोड़ा सा इशारा देता हूँ, किताब का नाम है मेराज अल-मोमिनीन। सलमान पर सलाम, मासूम ने तालीम फरमाए, मासूम ने सलमान के सलाम तालीम फरमाए, तजवीज फरमाए। बड़ा बड़ा दिल है सलमान को जाके मदान पे सलाम करे, बड़ा किस अंदाज से करे। शायद जुमले बड़े कमाल हैं, पढ़ बैठे हैं ना, लुत्फ ले रहे हैं, जुमले का आगाज ही हुआ। अल्लाह फरमाते जब सलमान की कब्र नजर आए ना, सलाम करके कहना अल्लाह का दरवाजा सलमान है।
जहां से लोगों की हाजतें पूरी हो हकीकत है जो ना माने वो जाने और मौला जाने। जिसका नौकर अल्लाह का दरवाजा उसका मौला क्या होगा। सलमान जो तेरे हक से वाकिफ है उस पर अल्लाह की भी लानत। जो तेरे हक से वाकिफ नहीं उस पर अल्लाह की भी लानत, नबी की भी लानत, अली की भी लानत। क्या कहे। अच्छा यहाँ एक बात मैं यहाँ रोक रहा हूँ, कुछ कहना और था। एक बात सामने आ गई आपके मिजाज और इरफान को देखते हुए सलमान गप शप करें कहते थे नहीं मेरा कोई आने वाला। बादशाह से मुलाकात हुई। बादशाह ने कहा रोज बाग है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। कहा जी करीबी है आपकी, जिस तरह तलाश की होगी आप सुन बैठे हो, खजूरों के तख्त के साथ मेरा था सुन बैठे हो, नहीं सुना तो दोबारा अर्ज करते हैं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अच्छा जी इनसे मिलना है, उनसे मिलने के लिए उनकी निशानी क्या है। किसी ने कहा जी उनके सर पे बादल ने साया किया होगा, किसी ने कहा जी उनका अपना साया नहीं होगा। इसी कश्मकश में और इस जैसी बहुत सी कश्मकश में फिर यही सोचता रहा जब बादल सर पे होगा तो साया तो वैसे भी नहीं होगा, कोई और मुझे निशानी बतलाई जाए। उन्होंने कहा एक और निशानी ये है उस पे सर का हराम पहचान करने वालों ने निशानी बताई। उन्होंने कहा क्या करें, उन्हें पता चल जाए वो आ गए ऐसा करना, तश्त में खजूरें लेना जो चीज दिल करे लेके जाना, तश्त में जाके उनको पेश करना, सिर्फ नीयत में फर्क रखना। पहले तो नीयत ये करना सदका लेके जा रहा, अगर खा लें तो अहमद नहीं। और फर्क रखना नीयत ये थी, दूसरे तो नीयत वही खजूरे, सिर्फ नीयत ये करना इनका दिया इनको देने जा रहा। कहा अगर पहले दिन खा ले तो अहमद नहीं, अगर दूसरे दिन खिला ले तो अहमद नहीं। नौकरों में बांट दे, यकीन हो गया वाकई यही अहमद है जिनको मेरी नीयत का भी पता है।
अगले दिन फिर लेके आया बादशाह का जोड़े, आज भी कुछ नहीं कहा, कल भी कुछ नहीं कहा था, सिर्फ देख के बादशाह का बना आया अली हम मिलके खाते हैं। सरकार सलमान की तरफ से आने वाली खजूरें भी खाई। वक्त गुजरता रहा, कुछ ऐसे सलाम नहीं मिलते, कमाल छुपा होता है तो सलाम, यही तो कमाल है सलाम में। एक बात और आज करते हैं, पूरी दुनिया कहती है सलाम या हुसैन, सलाम या हुसैन, सलाम या हुसैन, तब ये थे घबराई तो नहीं। इसलिए आशिक ने कहा ना, डॉक्टर साहब के हदूद इश्क की जांच के पैमाने नहीं होते, वो जो मुखलिस हो हर एक के दीवाने में नहीं होते। लेकिन हुसैन ने भी किसी को सलाम किया, कर्बला पे बैठ के सरदार ने अपना पाक जमीन अतर पर रख कर ऐसा सलाम किया, ऐसा सलाम किया, आने वाली दुनिया को बतला दिया ये वो लोग हैं, इन्होंने मुझे मांगा था क्योंकि इनके मुकद्दर में मैं नहीं था। सारी दुनिया सलाम या हुसैन, हुसैन आशिकों को सलाम करे, बिस्मिल्लाह फिर सलाम, अस्सलामु अलैका या औलिया औलिया, वाह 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 वाह, पूरी दुनिया सलाम या हुसैन, हुसैन किसको सलाम करे, औलिया वाह, तभी कहते हैं घबरा तो, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। सलमान मैं बात मुकम्मल को सलमान की वापस अनुरोध के बाकी पे वो बड़ा है वाक्य है बार बार मैं कह रहा हूँ सिर्फ इसलिए कि मुझे खुद ना भूल जाए, बिस्मिल्लाह और कहेंगे नहीं भूले का मतलब ये है ना जी, बिस्मिल्लाह। बस गुजरता रहा गुजरता है, फिर हमारे यहाँ तेरा नाम रोज पास है सलमान का करें, वाह बादशाह ने सूरह नजम की आयत नंबर 23 तिलावत फरमाई। देखिएगा ये तो बस तुम्हारे नाम ही नाम है, अल्लाह की तरफ से तो कोई सनद नाज़िल नहीं, सही ना इसको ऐसे नहीं, थोड़ा सा बंदे घबरा गए परेशान हो गए। ये बाहर एक गाड़ी खड़ी है उसका नाम है कल्टस, एक और खड़ी है उसका नाम है करोड़ा, एक और खड़ी है उसका नाम है जी सिविक, तीन चार गाड़ियां खड़ी है, ये किसने नाम रखा है, हमने ना इसी दुनिया के इंसानों ने नाम रखा है, एक का सिविक एक का करोड़ा एक का कल्टस, जब तक ये चलती रहेंगी कल्टस कल्टस रहेगी करोड़ा करोड़ा रहेगी सीरिक सीरिक रहेगी, जब ये चलने के काबिल नहीं रहेगी ये कबाड़ बन जाएगी, वो नाम कहाँ चले जाएंगे। आपके गौर पर नहीं, अगर मोती समेटने वाले हो खरीदार हो तो मैं फान के मोती वरना मैं यही बंद कर दूँ। बिस्मिल्लाह हमने नाम रखे थे ना, ये तो नाम ही नाम है, ये तो हमने नाम रखे किसी का नाम क्या किसी का नाम, उस वक्त तक कल्टस कल्टस रही जब तक चलती रही, उसने चलना बंद कर दिया कबाड़ बन गई। सरकार ने सलमान को कहा हम तुझे कबाड़ से बचाना चाहते करेंगे, जिसको नहीं समझ आ रही बैठ जाइए इनके पास, मेरे पास तो वक्त नहीं, मना पहले आप लोगों के साथ भी हो सवाल जवाब भी हो, दिल बड़ा है लेकिन वक्त नहीं, हमने आगे पहुंचना है।
तवज्जो है बिस्मिल्लाह। अच्छा जी अर्ज करता है कदमों पे हाथ रख के बादशाह एक गुजारिश है, मांगा मैंने कुछ नहीं, जब मैंने आपको मांगा आपके होते हुए भला मैं क्या मांगता, वाह वाह वाह, मेरे लिए आप ही सब कुछ है बेशक। अच्छा एक माशे का रिवाज है किसी पूछो ना तेरा नाम क्या है, कहते हैं जी फुला। अच्छा फौरन माशे का रिवाज है पूछते हैं बेटा किसका है, वाह वाह। अच्छा रोज बाप को तो पता है किसका बेटा है, संभाल का ये है तो बाप का नाम भी ले, वाह वाह वाह। मस्करा के फरमाते हैं कौन पूछे तेरा नाम क्या, सीना चौड़ा करके कहना सलमान को पूछे बाप का नाम, कहना सलमान बिन इस्लाम। वक्त गुजरता रहा रोज बसे जनाब सलमान बन गए, कमाल हो गया ऐसे सलमान बने ऐसे सलमान बने, दो ही ड्यूटियां सर अंजाम देते थे, दहलीज की जारो कशी। अच्छा वैसे एक बात है, मुल्तान का बाबा जबीर और बाबा यूर मजमा बैठा है, कमाल मजमा है, इन्नमा युरीदुल्लाह कि मिस्दा दहलीज पर नौज बिल्ला को ऐसी चीज होती थी जिसकी वजह से सलमान को दाढ़ी से सफाई करनी पड़ी। वाह वाह कमाल सैयद किताबों की घंटे का लोगों के ज़हनों फ्रेश जमाइयां मुझे नजर ना आए, वो खतीब खतीब ने जिसको सामने वाले चेहरों की पहचान ना हो रही हो कि सुन रहे हैं या वाह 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 जी सुभान अल्लाह नारे हैदरी गुफ्तगू। वो तहलीज का मामला क्या था, ड्यूटी करता था, मेरी ड्यूटी करता था और दिन को कुर्बे वली वल असर में गुजारता। अच्छा कितना बड़ा इबादत गुजार था, तवज्जो रखें कितना बड़ा इबादत गुजार था कि हर वक्त अली का चेहरा देखता था। आपने वाह वाह की है जुमला लो जी समेटो जी, कोशिश करना जाए ना हो, जिस मोहम्मद ने फरमाया था ना अली का चेहरा देखना ही बात है, सरकार ने फरमाया था छोटी बात ये करने से पहले कौन बात दर्ज करता जाऊँ, मोहल्ले की मस्जिद में नमाज पढ़ना भी ठीक है मगर मोहल्ले की मस्जिद से शहर की जामे मस्जिद में मौका मिल जाए ज्यादा सवाब ज्यादा फजीलत है, अगर मौका मिल जाए जी जाके मक्के में जाके मस्जिद में जाके नमाज पढ़ी जाए सारे कहेंगे जी अगर मौका भी है टिकट भी फ्री आना जाना फ्री है फजीलत ज्यादा है, हम मक्के चले जाते हैं वहां जाके क्योंकि जहाँ फजीलत होगी वहाँ साहिब अक्ल व शऊर दौड़ेंगे, जिस मोहम्मद ने फरमाया था ना अली का चेहरा देखना इबादत उसी मोहम्मद ने फरमाया मेरे महदी का इंतजार अब गुजारेगा। फरमाया था ना अली का चेहरा देखना इबादत उसी सरकार ने इबादत की फजीलत भी बता दी। भाई इसी पे ही अगर गुफ्तगू होना कि सरकार ने अमीर कायनात के होते हुए इबादत की फजीलत कायम के इंतजार को क्यों करार दिया। अली पे होते हुए हसन पे होते हुए या कहीं ऐसा तो नहीं था उसकी तरह खुद भी मुंतजिर बादशाह ने सलमान ने इस्लाम बादशाह ने इज्जत की गुफ्तगु जनाब सलमान से की और जनाब सलमान ने पूछा सरकार ने और इज्जत की सारी निशानियां बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बादशाह फरमाने लगे सलमान हमने तुझसे कई दफा कहा कुछ मांगा ऐसा मतलब ये है देखना पिछले वाले जुमले में नहीं रहना आगे सफर करना है, कई दफा हमने तेरे से कहा हमसे कुछ मांगा तूने हमारे से हमारी राव को फरमाया हां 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 यही कहा
जिनको आप जैसे मालिक मिल जाए, आपके होते हुए कुछ मांगना मुद्दत ही तो है। सलमान एक एजाज देने लगे हैं। बादशाह पहले आपकी बड़ी करीबी है, आपने अपना कुर्ब दे दिया, इससे बड़ा एजाज किसके पास है? सुना नहीं, हम जब देने पे आ जाए तो फिर हम देखते हैं। ऐसा सवाल हुआ, बंदा आया, मैंने भी पढ़ा कल जवाब पढ़ा जुमला, इसके लिए एक तशरीह तरफ गुफ्तगू सही हो सकती है। बंदा आया, मैंने लगा मौला अपनी इस्तेआत के मुताबिक मुझे कुछ अता कर, अपने सब के मुताबिक मुझे अता कर। अच्छा, मौला ने फरमाया तू तो ले ही नहीं सकता। अपने जर्फ के मुताबिक मांग बिस्मिल्लाह लगे। हम तुझे एजाज देने लगे, बड़े मुन्ने आएंगे, बड़े बड़े मुन्ने, उनके सामने हम तुझे मिन्ना बनाने लगे। इसका मतलब क्या है ऐसे? सलमान भाई बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया सलमान। हम ऐसे यही बात लोग के सरकार के पास चलते हैं, सरकार आपने सलमान के लिए फरमा दिया, सलमान हम में से है, सलमान हम में से है। बच्चा आपके हर फेल में एक मच्छू है, आका आप ऐसे कायनात के हकीम हैं, आपका कोई फेल में एक मच्छे खाली नहीं। मालिक चुके कमजोर से लोग हैं, कमजोर से लोग हैं, सरकार हर चीज अपनी जिद से पहचानी जाती है। इसका मतलब अगर सलमान को आपने मिन्ना बनाया, सलमान आप में से है, तो फिर कोई ऐसे भी होंगे जो आप में से नहीं है। बादशाह कोई ऐसे भी होंगे जो आप में से नहीं। मौला जानते अगर हम आपस में इकट्ठे एक हो जाए, सब एक दूसरे का ख्याल करें, एक दूसरे की इज्जत करें, एक दूसरे का एहतराम करें, एक दूसरे के दुख सुख में साथ खड़े हों, अपना समझ के, मौला वाला समझ के, तो इसमें कोई शक ही नहीं नासरीन की तादाद कैसे बढ़ेगी। हम जहाँ दो चार बैठे हैं ना, हमने उसका गिला शुरू कर दिया, हमने उसकी गिबत शुरू कर दी। ना बाबा ना, जो जबान अल्लाह मामूले वाली कल पड़ती है, वो जबान को हक हासिल नहीं किसी की गिबत करे। बाबा
किसी बंदे ने एक मासूम की बारगाह, मेरे पास हवाला भी मौजूद है, मासूम की बारगाह के तमाला वो फलाना बंदा आपका चाहने वाला है, वो मेरे घर झांकता है, तवज्जो कीजिएगा, इमाम का फरमान सुनाने लगे हमारे वो फलाना आपका चाहने वाला हमारे घर झांकता है, फरमाया हमारा चाहने वाला तेरे घर भी झांकेगा, इसी नामोस को ही देखेगा और इसी के नामोस को ही देखेगा क्योंकि उसकी आंखें हमें देखती है। एक दूसरे के वो जी ये कर रहे जी, वो ये कर रहे जी, वो यूं कर रहे जी, वो ये हमारे टॉपिक नहीं है, ये हम वक्त जाया कर रहे हैं अपना। उसके पास 2020 मॉडल गाड़ी है, उसके पास 5 कनाल घर है, और भाई अगर उसने चोरी की है तो मौत से पूछ ले। वाह, तू अपनी क्यों मुसीबत बनाया जाए, तुझे इससे क्या गर्ज है, तुझे तो परवाही नहीं होनी चाहिए। हाँ, तो अपने किरदार को इतना कमाल बना, इतना कमाल बना, इतना कमाल बना कि जिसके पास 5 कमाल का घर है वो तेरे से आके कहे तू मौला के बड़े करीब है, कोशिश कर मुझे भी मौला के पास। अच्छा की बात में समय चुका है, ऐत करो आज के बाद किसी का ऐब नहीं देखेंगे। वैसे भी मौला के कई मोहम्मद मौला की कसम मुत्तकी की तारीफ में सबसे पहली तारीफ यानी अच्छा कर मैं नहीं मानूं मुत्तकी हूं, जो मेरा मुत्तकी है उसकी सबसे बड़ी तारीफ ये है वो लोगों के ऐब पे पर्दा डाल। वाह वाह वाह, नहीं चल सकती नुसरत मौला की, फिर कहीं ना कहीं निफाक ना आ जाए। समझो मोहब्बत है, किसी को जीतना चाहते हो तो प्यार से जीतो। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। वो क्या कहते हैं, एक दिन मैंने मेंबर पे कहा कि अंधेरों को बुरा ना कहो, सारी जिंदगी अंधेरे बुरे अंधेरे बुरे अंधेरे बुरे, ये कोई बात नहीं है, अगर तुम अकलमंद हो तो अपने हिस्से का चराग जला। क्या कहे क्या कहे, सुभान सुभान अल्लाह। अहद करो आज मौला से, आज के बाद ये आंखें इमाम की अमानत कुछ हो जाए, ये आंखें हराम नहीं देखेंगी। बिस्मिल्लाह। ये ज़बान इमाम की अमानत कुछ हो जाए, ये ना किसी की गइबत करेगी ना किसी का गिला करेगी, किसी के बारे में कुछ नहीं कहेगी, ये जब भी पुकारेगी अल्लाह जानता है अल्लाह भार अल्लाह भार। या इमाम अल मुंतज़र अल्लाह जल अल्लाह जल, या इमाम अल मुंतज़र अल्लाह जल अल्लाह जल, वाह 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 क्या खूबसूरत। नासिर भाई पर बहुत जरूरी है, सारा सारा दिन के जलसे, तीन तीन दिन के जलसे मजालिस जारी हैं, किसी ने किरदार साजी पे बात ही नहीं की। बिस्मिल्लाह। लोग डरते हैं आज बात करके कल को बुलाएगा नहीं। यही तो हमारे पास यूनिवर्सिटी है, इसके पास हमारे इसके अलावा हमारे पास क्या है। बुरी आदतें छुड़वानी थी आपके मासूम का फरमान है, लोगों की बुरी आदतें छुड़वा देना मौजज़े से काम है। हम कैसे छुड़वाएंगे, अपनी ही छुट्टी। वाह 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 वाह, यही है ना। दूसरों को नसीहत करने वाला खुद ना अमल करता हो उसको मुनाफिक कहते हैं। सरकार सलमान तो आपसे है, कोई ऐसे भी हैं जो आपसे नहीं है। सरकार वो कौन से हैं? फरमाते हैं मैं तफसील नहीं देना चाहता, मैं चुगला ही देना चाहता हूँ। फरमाया मन गशा फल ऐसा महीना, जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं। ये फरमान पकड़ा हमारे मुल्क के दूध वाले ने अपनी दुकान के टॉप पे लगा, ऊपर लगा। हम हदीस पढ़ के सच
सरकार का पेट बंदा बड़ा अच्छा होगा। इतबार करके सरकार के फरमान का दूसरी जगह चले गए। आगे उसने पानी पिला दिया, हमें सरकार के फरमान का पास आ गया। और किसी ने पेट्रोल पंप पे लिखवा गया हुआ था मन अवश्य फल है समझना, जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं। मुझे मेंबर की कसम, सरकार की मौजूदगी की कसम, मेरे बादशाह ने गवालों के लिए, मेरे बादशाह ने पेट्रोल पंप वालों के लिए नहीं फरमाया जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं। सरकार इनके लिए फरमाया, फरमाया जिसने मिलावट से अपने आप को पाक कर लिया वो हमसे है, और जिस जिसने सरकार जैसा बनने की कोशिश ना की वो हम में से है। जिस जिसने अपने अंदर की मिलावट खत्म करके सलमान तो नहीं खुश हुए सलमान बनने की भी कोशिश की, कैसे बनेंगे? बस उसका वो क्राइटेरिया मैंने आपको छोटा सा बता दिया। पहला क्राइटेरिया इस तरह ये भी सही नसीब रखिएगा, मुस्बत सोच। कोई आगे कहे ना वो फलाना बंदा तेरा गिला कर रहा था, तेरी हिम्मत कर रहा था, तुझे गालियां दे रहा था, कहना कोई बात नहीं, मेरी जबान जवाब देने के काबिल नहीं, मैं उसके हक में दुआ करता हूँ, उसकी जबान नीचे सोने वाली है, मैं चाहता हूँ मौला उसकी जबान पे जा रहा है। जबान की कुर्बानी, हाथ की कुर्बानी, शिकम की कुर्बानी, सोचो की कुर्बानी, इरादों की कुर्बानी, करने लगे। ये कल का आया मीना बन गया। अच्छा जो भी मैंने एक जगह पढ़ा, किसी बंदे ने तहकीक की, उसने लिखा तो बहुत सारों ने किताबें इकट्ठी करके अपने नाम से लिखी है, मगर ज्यादा आशिक है जिन्होंने हकीकत किताबों में लिखी। सलमान से लोग जलते थे। अच्छा जी, जलते थे, इस बंदे को मीना बना दिया। अच्छा कितनी मंजिल पे बैठा है जनाब, दहलीज पे बैठ के कलंदर को गली में बिठा दिया। बैठना आने वालों के लिए बहुत बड़ा दर्श है कि मैं सलमान होकर अली के दर पे बैठा हूँ। कोशिश करना तुम भी दरवाजे से दूर रहना, जहां तक ना आना, यहाँ तक आने के लिए भी तुम्हें सलमान बनना पड़ेगा। सैयद मैं बस मुकम्मल करूंगा। बादशाह ने मीना का खिताब दिया, बहुत बड़ा खिताब है। लोग जलते थे ये मुस्कुराता था, लोग जलते थे ये मुस्कुराते थे, मुस्कुराते थे ये किसी की बात को खातिर में नहीं लाते थे। इसका अपना अंदाज मोहब्बत था, ये बहुत कुछ सुनते थे मगर मुस्कुराते बहुत कुछ सुन के भी अनसुनी कर देते थे। ये सिर्फ उसी को सुनते थे जिसके सुनने के लिए इनको कान मिले। बाबा जी बड़े आराम से कर, मैंने कहा अपने बैठे आज थोड़ी सी, अभी तो मैंने शुरू नहीं की।
मालिक है, मालिक का मिजाज किसी और भी बदल सकता है। इन्होंने जो कह दिया वो लोहे महफूज बन गए। पहले बादशाह ने सलमान बनाया, वो भी लोहे महफूज। फिर मिना बनाया, वो भी लोहे महफूज। मगर दोनों एक्चुअली सैयद मेरे से ज्यादा मुताले आपका माशाल्लाह बड़े आरिफ शख्सियत हो, दोनों डिग्रियां छोटी। सलमान की डिग्री भी छोटी, मिना की डिग्री भी छोटी। सलमान से पूछो इससे बड़ी भी डिग्री मिली कहा। बादशाह ने मुझे फरमाया था तो महदी के लश्कर का कब आया। जब होगा क्या बात। फिर जब कुतुब रजत मैंने खोली, सही है सरकार, मैं खोले ना आज कुतुब रजत पे लिखे काफी किताबें आ जाती हैं। बड़े बड़े लिखने वाले लिखारी वाले लिखा है, अंबिया औलिया औसिया अपनी बात है जमानत तो दिनबा। अगर आपको इसका हवाला लेने के लिए लाहौर आना होगा, किताब खोल के लिखूंगा। अंबिया औलिया औसिया, जहां सिपाही बनने की हसरत करे उसके लश्कर के कमांडर को सलमान कहे। बाद में कहे सैयद ने इतना वक्त ले लिया, वो कई जगह जाए ना पढ़ने तो वो कहते हैं जी सैयद को आखिर में पढ़ा बहुत टाइम लेता है। मतवजे रहिएगा छोटा सा, इनकी हिम्मत बढ़ाने की बिस्मिल्लाह। इस वाक्य के सुनाने का मकसद आपसे था। अब तक इतनी आपने दावे अल्हम्दुलिल्लाह मेरे नफ्स में अंदर से खुश होगी, मुझे नहीं कहा अभी क्या बात है मुल्तान की क्या बात है। नो नो, बस ये बार बार मुझे अंदर से आवाज आ रही है बादशाह की, इंशाल्लाह ये और बेहतर हो जाएंगे। खुशी हो रही है मुझे, इतना ही मसरत हो रही है कि बादशाह ने मौका जो दिया, मैं अपने बच्चे से घर से निकल नहीं सकता था, बादशाह ने यहाँ तक पहुँचाया, ये बादशाह की मर्जी है। और वैसे भी क्या कहते हैं सियाने, नेकी कर दरिया बहकर, यही सिफत हम सबको अपनानी है। कोई भी अच्छा काम करे उसको जजाए नहीं, मौला पे एहसान कभी ना करे। बादशाह आपकी क्रीमी अलोश कातिब है, ग्यारहवें आका के दौर में खुद साख्ता बादशाह का। कातिब है मजहब क्रिश्चियनिटी ईसाई है। सलाम है इसको जिसने आशिकीन की खुली आंखों को मजीद खोला। एक दिन खुद साख्ता को कहते हैं बादशाह सलामत, ये कहना है ना। अब अगला जुमला देखिएगा ना, खुद साख्ता को कहते हैं बादशाह सलामत वो यहाँ एक खुदा साख्ता है। खुदा साख्ता वाह वाह, वो फर्जंद रसूल है उनको जहमत देनी थी ताकि का मैं दो बेटे हैं मैं खत्म कराना चाहता हूँ, एक छोटी सी तकरीर करना चाहता हूँ, मेरा दिल है फर्ज़ रसूल को आप बुलवा दें। बिस्मिल्लाह। इस खुद साख्ता ने अपना एक कलंदा भेजा ज्ञान में मालिक की खिदमत में। बादशाह ने फरमाया हम जरूर आएंगे। बिस्मिल्लाह। अल्लाह सलामत। बादशाह ने फरमाया हम जरूर, बस
बहुत पड़ गया, बस मैं छोड़ देने लगा हूँ, मुख्तसर से मुख्तसर। अच्छा फिर मैं, हम जरूर आएंगे। आगे वो वक्त, वो दिन जिस दिन इसके बेटों का खतना था, सारे मेहमान बड़े बड़े पादरी आए। इसने कहा जी आप बैठे उधर, कमरे में उधर बैठे। मैं आया, फलाना मेहमान आया, कहा उधर बैठे। ये वीआईपी के इंतजार में था, ये बादशाह के इंतजार में था। खैर से दूर से सवाल पे है, अल्लाह भी तशरीफ फरमाए हैं, अल्लाह सरकार करीम लजपाल बेशक बेशक आका बिस्मिल्लाह मौला हुज्जत खुदा आले नाम अपने दौर का हाकिम, जब चाहे किसे चाहे जहां चाहे जो चाहे कुल्ले शरण कदी का बाजार। तशरीफ ले खैर से दूर से सवारी। अच्छा जी सैयद जो लिखा है साहब किताब में, इसके गले में यूं धागा बंद है, रस्सी टाइट है, और यहाँ इंजील लटकी है, यहाँ इंजील लटकी है, जैसे वो हर वक्त पढ़ने वाले पढ़ते रहते हैं ना, बेहंगे इसके गले में इंजील लटकी है। दौड़ता जा रहा सरकार के पास, सरकार रहवार बाप पे है, इसने सरकार के कदम बोसे किए, बिस्मिल्लाह रहवार बाप पे, बादशाह उतरने लगे। इसने कहा आका नहीं, आप सवारी पर तशरीफ लाए, ये घर के अंदर सवारी है, ये सवारी से खैर से उतरने लगे तो हाथ बांध के कहते हैं, ये इंजील भी इधर ही है, हाथ बांध के कहते हैं फजल रसूल मुझे माफ करना, मुझे कतन ज़हमत देना नहीं था, बस मैं चाहता था घर में वो चेहरा आ जाए जिसकी तिलावत किताब में मैं करता हूँ। सरकार के सामने दोनों बेटे ले आया जिनके खतरे होने थे, एक की सूंघने से शरीफ, एक की सूंघने से ईसाई है, ईसाई है। सरकार ने निगाह डाली दोनों बच्चों पे, निगाह डाली, फरमाते हैं एक तेरा बेटा जिंदा रहेगा, एक बेटा तेरा चला जाएगा। शाजी एक बंदे को अगर मौला ये कह दे तेरा बेटा दुनिया से चला जाएगा तो बंदे के जमीन पांव से जमीन नहीं निकल जाएगी। अच्छे मेहमान है मेरे घर आए, ये तो बदशगुन ही कर रहे हैं। करोड़ों सलाम हो अनोश नसरानी की जूती के तलवे पर मेरे और मेरे ख्याल में मेरे भाई शाजी के भी, खुदा की कसम बड़ा जुमला दे गया, अर्ज करते बारगाह में आका मैं जरा बराबर भी मलाल नहीं रखता अपने अंदर, आपने जो फरमाया वो हक है, वे जाता है तो चला जाए, क्यों जो आपके काम का नहीं वो मेरे काम का है। इतनी बड़ी बात कि जो आपके काम का नहीं मेरे काम का। सरकार फरमाने लगे ये जो तेरा बेटा है ना, ये जो बच जाएगा, ये मेरे कायम के आशिकों में से फरमाने लगे हम है उस खुदा की, हम शाजी बड़ा जुमला है अल्लाह। अब उसकी इस कंडीशन को देखे बादशाह तो जानते थे, सरकार फरमाने लगे हम है उस मालिक की के जिसने मुसलमानों से ज्यादा एक ईसाई को हमारी मार्फत दी।